हाय फ्रेंड्स, आज आम जाऊँ ओलाशुणी नेचर कैंप आउे ओलाशुणी गुंफा। सेठी आम आज आज टूर से जाऊँ, चलतु देखा। आम बर्तमान ए कटक टोल गेट पास कलु, चलतु आगू जावा। गला छतिया पाखे गाटा लिक होने चलती। एक्चुअली आम आसला गाड़ी चक्का लीक होगा से बहुत टाइम पड़ेगा। आप कटक भुवनेश्वर आसुँच चंडीखोल राइट ने टुवर्ड्स ललितगिरी पाखे ही नेचर कैंपटा। यहाँ ही आमर इको टूरिज्म को बाट नेचर कैंप को बाट ये लिखाई एपटे कटक छतिया महंगा ये ललितगिरी ओलाशुणी बालीचंद्रपुर 7 किलोमीटर बढ़िया व्यू होती। आम इवनिंग भी आसिलु मस्त अच्छे देखु व्यू एंजॉय करूँ। In 400 meters, turn left toward way to upside of hill. Head south on way to upside of hill, then turn left to stay on way to upside of hill. घाटी स्टार्ट हो गला घाटी Turn left to stay on way to upside of hill. In 600 meters, your फर्स्ट टाइम destination आज is घाटी on उठाऊँ घाटी घाटी प्रथम थर घाटी उठला मो गाड़ी मु भी प्रथम थर उठाऊँ। प्रथम थर घाटी उठला मो गाड़ी। जय श्री राम। जय श्री राम। माइलेज सागे सागे 17 खसीगला 16 को। ओलाशुणी टेम्पल हो गला आम ओलाशुणी रे पहुंची गलु टेम्पल। ओलाशुणी मंदिर ये ओलाशुणी मंदिर यहाँ महापुरुष अरकित दास पीठ। आम एक्चुअली एवं तो बहुत टायर्ड होकर आसला जाऊँ नेचर कैंप फ्रेश हो काली सकाଳେ मंदिर दर्शन करवा। ओलाशुणी नेचर कैंप आम पहुँची गलु जीवा। बढ़िया प्लेस है मस्त है। रत्नगिरी 24 ललितगिरी 2 उदयगिरी 17 महाविनायक 25 चंडी मंदिर 22 3 किलोमीटर सब बढ़िया पहाड़ व्यूटा मस्त हो। आस्ते आस्ते टे सन्ध्या हो आसला व्यूटा मस्त लगुच। एटा आम कैंपटा यहाँ आम कैंप आम ये रहीचु।
व्यूटा एक्चुअली मस्त अच्छे सन्ध्या बढ़िया लगुच। नेचर कैंप अच्छु एक्चुअली ये सन्ध्या बेले बढ़िया खाया सब हो सन्ध्या बेले तो नहीं टोटाल खाया पे ये मस्त आपण मैंने आसवे देखिए ये नेचर कैंप नहीं सब नेचर कैंप भी खाया पे बढ़िया होची आसु आसु आमको कोल्ड ड्रिंक्स देले तापर कौन खायापी माने स्नाक्स कौन ने तापर डिनर फिनर सब ऑर्डर नहीं गले खाया पे रेडी ये मस्त खाया आउे ये आसले भी आपण मैंने देखिए ये आमर कौन कहती मंदिर माने अरक्षितराज मंदिर ये मठ तापर ये नेचर आम कौन नेचर कैंप तो अच्छी व्यू फोटोशूट मस्त मस्त व्यू अच्छी सब तापर आमर गुंफा ये अच्छी नियरेस्ट प्लेस रे आमर ललितगिरी तापर रत्नगिरी आउ कौन एमती गोटे 2-3टा जगह ये अच्छी बढ़िया बढ़िया जगह काली दिन में आम मंदिर आम ए मंदिर एक्चुअली जाइलु जेहेतु अंधार होती कभर कर पारूनी काली सकाଳେ मंदिर कभर आपको मंदिर कभर कहवा तापर ललितगिरी रत्नगिरी सब कभर करके जावा एक्चुअली आप आसवे ट्रिप्र पूरा मजा उठी जहाँ भुवनेश्वर आसवे जहाँ तेल से 1000 टଙ୍କା भाई तेल पड़ो कार आसले बैक आसले आहरी कम तेल हो 88 किलोमीटर भुवनेश्वर जगटा चंडीगढ़ दे आसवे तापर आसले ये बहुत बहुत बढ़िया प्लेस सब बुलेंगे आराम से 1 डे टूर करेंगे भल अच्छी ना नेचर कैंप रे दिन सारा बुलेंगे रात नेचर कैंप रे सका उठी घर को जी बढ़िया देखो आम कमी पकड़ी देते खायापी बढ़िया मस्त होमर पकड़ी देते स्नाक्स दे पकड़ी डिनर करेंगे जेहेतु आम भेजिटेरियन डिनर आमको देवे पनीर भात तापर आमर कौन डाल देन ये देवे सालाड देवे आउ कौन 2-3टा आइटम देवे कहले देखा जाऊ एकदम एक्सपीरियंस मस्त ये देखो यहाँ नेचर कैंप नाइट व्यू से रूमटा से ऊपर सब एपटे केन्द्रापड़ा सेपटे जाजपुर एपटे कटक केन्द्रापड़ा 34 किलोमीटर कटक कौन से अल्प बाट 30 भितर जाजपुर तो ये लगी 3टा डिस्ट्रिक्ट पूरा मिड पॉइंट यहाँ यहाँ नेचर कैंप मॉर्निंग व्यू पहाड़ ऊपर पूरा अच्छु यहाँ रोसे जो फूड कोर्टा सेपटे ये पहाड़ तलर व्यू सब ये आम कैंप 1 रे थिलु सेपटे आ 2टा कैंप अच्छी से गोटे एठी गोटे कैंप अच्छी ये गोटे कैंप आ गोटे कैंप ये ऊपर से गोटे कैंप ऊपर 3टा टोटाल अच्छे ये आगे ऊपर ढाला सेपटे ये आम गाड़ी पार्किंग अच्छे ऊपर से एंट्री गेट तापर सेपटे मंदिर गुंफा सब आम जीवु ए गाधे पाधे मंदिर दर्शन करूँ गुंफा देखू तापर घर को जीवु बढ़िया प्लेस भल अच्छी शीत दिन आहरी भल ये हम खरा दिन बोले टे ये हो शीत दिन आहरी बढ़िया रहा तले सब गाँ फाँ देखा देखो यहीपटे आम कटक छतिया यपटा तले सब गाँ फाँ चलतु फ्रेश फ्रेश मंदिर जावा नेचर कैंप सब आम जर्नी कंप्लीट कलु ए बाहर जीवु मंदिर आ गुंफा चलते आप कथा नेचर कैंप स्टाफ सहित कहतु नेचर कैंप विषय नेचर कैंप तो आम भल चलती जी आसुँच खुशी होगी जाऊँ किसी असुविधा ना नाइट स्टे सब भल तो ये आम तो रही बढ़िया सब नाइट स्टे सब भल अच्छे आगू आगे डेभलपमेंट हम आउ जो गार्डनिंग कम आउ डीजी फिजी रही हाँ ना बॉडी तथापि फिर भी बढ़िया अच्छे तथापि ये सब हेल्ले बढ़िया मस्त अच्छे नाइट स्टे पूरा एक्सीलेंट हाँ थैंक यू भाई
मंदिर परिष्कार परिच्छन्न मंदिर परिसर परिष्कार रखुंतु। ये हनुमान ये व्यासदेव मंदिर एटा कौन महापुरुष सन्थ अरक्षित दासंक दासय नमः। ଏବେ ବି ସେ ये चुट्टी अच्छी हाँ यहीटा मंदिर बढ़िया मंदिर सन्थ अरक्षित दास मंदिर यहाँ गोटे हाँ जीवा बढ़िया एक्चुअली सजे घर पर चारिपटे ये बाहागर एंगेजमेंट ये सब हो बोधे ठाकुर सब ओलाशुणी मंदिर ओला सरला आ गुंफा एक्चुअली आम कौट पाइलुनी पलाऊ बहुत खरा है भुवनेश्वर फेरबार अच्छी पलाऊ चलते पुणी देखा नेक्स्ट टूर से पर्यंत बाय बाय।